ये है टाटा टिगोर, जिसे हमारी टीम फिलहाल रीस्टोर कर रही है। हमारे स्किल टेक्नीशियंस के इंस्पेक्शन के बाद पता चला इस कार के कुछ पार्ट्स पे रस्टिंग हो गई थी। रस्टिंग कार को और डैमेज ना करे, इसलिए हमने कार की राइट साइड का रियर डोर एंड क्वार्टर पैनल को रिप्लेस किया और फिर रिपेयर पार्ट को OEM लेवल पेंट फिनिश दिया। ये कार आई थी कुछ इस कंडीशन में और हमारी टीम ने अपने स्किल से इसे एकदम नया शोरूम जैसा लुक दिया। अगर आप भी अपने साथी अपने कार की वही नई जैसी शाइन वापस चाहते हो तो सोचना बंद कीजिए और कार फर्स्ट गुवाहाटी को कांटेक्ट कीजिए at 70990 4899 and give your car the care it deserves।